2013 मॉडल टोयोटा इनोवा। कस्टमर का कंप्लेंट है कि इंजन में से जो है साउंड आ रहा है, वो कंटिन्यू साउंड नहीं आ रहा, कभी कभी साउंड आ रहा। तो इसको पहले चेक करते हैं कि किस तरह की साउंड है और कैसी साउंड आ रही, तो इसको स्टार्ट करके देखते हैं। इससे पहले इसका इंजन ऑयल वगैरह चेक करते हैं। इंजन ऑयल तो भाई ठीक है, फुल है, लेकिन ब्लैक हो रखा है। देखो स्टार्ट करके देखते हैं कि किस तरह की साउंड है। आइडियल पर इंजन बिल्कुल नॉर्मल है, कोई साउंड नहीं आ रही है देखो। लेकिन जैसे ही हम एक्सीलेटर देते हैं और आरपीएम पहुंचते हैं, ये देखो अभी तक कोई साउंड नहीं है। अभी हल्की हल्की साउंड आनी शुरू हो रही है। देखो 2 से 3 के बीच में बहुत ज़्यादा साउंड है। ये देखो अब चली गई, एक्सीलेटर छोड़ते ही साउंड गायब। तो ये जो साउंड है, इस तरह की साउंड है, वो सिमिलर होती है क्रैंक के, कनेक्टिंग रॉड के। तो अभी इसका इंजन की कंडीशन काफ़ी ख़राब लग रही है हमें, ब्लैक हो रखा है अंदर से। ऐसे कोई साउंड नहीं आ रही है नॉर्मल पे। देखो ओ बैक कंप्रेशर भी है भाई इसमें, थोड़ा सा बुखार है। ये देखो धुआं सा आ रहा होगा है ना, हल्का। लेकिन इंजन की जो है कंडीशन ख़राब है, ब्लैक हो रहा है। तो अभी इसको चेक करते हैं स्टेप बाय स्टेप के क्या हो सकता है। वैसे कनेक्टिंग रॉड की साउंड लग रही है 100%। तो अभी इसका खोलते हैं और देखते हैं। रेडिएटर भी ख़राब है, देखो लीकेज हो रहा है सब। अब यहाँ से पूरे देखो निशान है पानी के सब। कनेक्टिंग रॉड का बेरिंग भाई बिल्कुल ख़राब हो गया है। ये पहले नंबर की देखो, बेरिंग घूम गया पूरा इसके अंदर। कनेक्टिंग रॉड का जो है ये भी ख़राब कर दिया पीस। ये देखो इसके अंदर बेरिंग घूम गया क्रैंक के साथ में इस तरह से, ये भी ख़राब हो गया। और ये क्रैंक भी ख़राब हो गई। ये देखो पूरा इस पर चिपक गया है, कनेक्टिंग रॉड साला हो गया, इस पर चिपक गया। ये देखो ये क्या हाल निकला बेरिंग का। ठीक है, तो ये ख़राब और ये कनेक्टिंग रॉड ख़राब इसकी। और अंदर का हाल मैं दिखाता हूँ तुम्हें क्या है इसका। ये देखो ये इसकी जाली है, ठीक है। ये देखो कितना कचरा, और ये कचरा इसके जाली के नीचे रखा हुआ। ये देखो ये सारा कचरा इसके जाली के नीचे रखा हुआ। अभी ये इंजन क्या चलेगा बताओ, कहाँ से ऑयल उठाएगा। तो ये जो है कमियां होती हैं इंजन्स में, लोग ध्यान नहीं देते। ये सिर्फ सिलट जमने की वजह से हुआ है। सिलट जम गई थी इसके अंदर, तो ऐसा हाल हुआ है इसकी वजह से। वो क्या हाल निकला है भाई, देखो कितनी स्लज है। अब इस कंडीशन में इंजन का क्या हाल होता है ये देखो। ये सिर्फ लेट ऑयल चेंज कराने की वजह से होता है। आप जो लेट ऑयल चेंज करते हैं ना, टाइम पर सर्विस नहीं करते, इस वजह से होता है सब। और करते भी हैं तो लोकल ऑयल डालते हैं जो ग्रीस बन जाता है कुछ किलोमीटर के बाद में ही, चलने के बाद में। ये देखो हेड खोल दिए हैं सर, तो लाइन वगैरह तो ठीक है, कोई ख़राब नहीं है बिल्कुल भी। सिलेंडर तो एकदम परफेक्ट है, कोई प्ले वगैरह नहीं है। और ये मेन चीज़ ये होती है बैलेंसर, ये भी ठीक है, इसके बैलेंसर भी ठीक है, ये ख़राब नहीं हुए हैं। और इसके बेरिंग जो हैं वो भी ख़राब नहीं हुए हैं, ये भी ठीक है। जो सबसे मेन चीज़ होती है देखने की, ये ख़राब है तो फिर मुश्किल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो अभी हेड को जो है हम मखरता भेजते हैं और इसकी जो है क्रैंक खोलते हैं। क्रैंक खोल के मखरता करा। क्रैंक खोलो भाई इसकी। बेरिंग तो भाई ये भी लूज़ हो गए हल्के हल्के, देखो निशान आ गया इस पर भी, इस पर ठीक है। यानी काम हो जाएगा भाई, लग रहा है ऐसा, कुछ चांसेस लग रहा है। चलो देखते हैं अभी और खोलते हैं। टोयोटा के इंजन में एक तो बात है, टोयोटा के इंजनों में मजबूती होती है, नहीं तो इस हालत में बाकी कोई इंजन होते तो ख़त्म हो जाता अब तक। ये देखो इसके मेन बेरिंग भी ठीक है, बाकी बस एक नंबर वाले की वाइट लगी है थोड़ी सी, ये ख़राब हुआ है, ठीक है। बाकी ये सब ठीक है, इस पर थोड़ा सा निशान है, इस पे है, बाकी ये सब फ्रेश है। ये टोयोटा का इंजन है भाई, देखो इतने बुरे हाल में भी और अभी तक एकदम बस ये चीज़ ख़राब हुई है। तो इसकी क्रैंक जो है भाई वो ख़राब हो चुकी है, यहाँ से जो है क्रैक हो गई है। मखरते वाले के पास भेजी चेक करने के लिए, तो उसने चेक की तो ये हमें तो दिखी नहीं इस तरह से, वो पाउडर वगैरह डालकर बहुत बारीकी से चेक करते हैं। तो ये यहाँ से जो है क्रैक निकली है, छोटे छोटे आपको शायद मार्क दिख रहे हों,
ये यहाँ पर ये क्रैक है, क्रैंक। तो इसकी क्रैंक जो है अभी रिप्लेस करनी पड़ेगी। और सिलेंडर की क्लीनिंग चल रही है यहाँ पर, लगभग क्लीन कर दिया। देखो पूरी कितनी बहुत ज़्यादा स्लज जम रही थी, तो इसको क्लीन कर लिया है। अभी जो है बस थोड़ा और क्लीन करना है इसको और रेडी करना है, फिर क्रैंक इंस्टॉल करनी है। तो ये क्रैंक होकर आ गई भाई हमारी। एक क्रैंक भेजी थी तो 25 पर रखवाई ये क्रैंक हमने। और ये हेड है इसका, हेड में भी सारी वाल सील वगैरह सब कुछ नया पड़ कर आ गया है। ऑयल के जेट में आपने ध्यान क्या रखना होता है कि ये बंद नहीं होने चाहिए, ठीक है। अच्छे से क्लीन करना है, ऑयल जो है इसमें पास होना चाहिए। बंद हो जाएंगे तो मुश्किल आएगी, इसलिए इसको अच्छे से चेक कर लेना है। ये है इसके ओरिजिनल इंजन के मेन बेयरिंग, जो कि टोयोटा के हैं 25 के, ठीक है ना। रही हमारी क्रैंक। तो ये है इसकी थर्स्ट वॉशर। एक भाई ने कमेंट करके पूछा था कि थर्स्ट वॉशर लगाने का तरीका बता दें भाई, कैसे लगाई जाती है। तो उसका तरीका ये होता है, थर्स्ट वॉशर जो है एक तरफ से तो होती है प्लेन बिल्कुल, ठीक है, और एक तरफ से इसमें आपको 1-2 कट लगा हुआ दिखाई देगा। तो जिस साइड में ये आपको 1-2 कट लगा हुआ दिखाई देता है इस तरह का, ये जो है साइड वो क्रैंक की तरफ रहनी है, ठीक है ना। तो जैसे कि ये क्रैंक का साइड है, इधर लगनी है, इसको इधर लगनी है, तो ये कट जो है वो क्रैंक की साइड में रहता है। वो इसलिए ताकि इसमें थोड़ा बहुत लुब्रिकेंट जो है वो लगता हुआ चले क्रैंक को। तो अभी हम इसको इंस्टॉल करते हैं। तो इसको अभी लुब्रिकेंट करेंगे, थोड़ा सा ऑयल ज़रूर लगाएंगे हर चीज़ पर। तो अभी इस साइड में भी लगा सकते हैं हम, इस साइड में भी। क्रैंक जो है साइड में आ रही है देखो, तो हम अभी इसको इस साइड से इंस्टॉल करेंगे। इस तरह ये वाला इस साइड में इसी तरह से लगा देंगे। ये साइड जो क्रैंक की साइड में आनी चाहिए। और ये हमारी फर्स्ट वॉशर आ गई। तो ये इस तरह से रखनी है एक, ठीक है, और दूसरी इस तरह से रखनी है। लुब्रिकेंट लगाएंगे इंजन बेयरिंग पर अच्छे से, थर्ड वॉशर पर भी, दोनों साइड में। और ये एरो का निशान होता है इसमें, ये एरो का निशान जो है वो टाइमिंग की साइड में रहना चाहिए। परफेक्ट। पिस्टन रिंग्स जो हैं वो इसके स्टैंडर्ड ही मंगाए हमने, क्योंकि इसका जो लाइन है वो बिल्कुल ठीक थी। तो ये स्टैंडर्ड के ओरिजिनल टोयोटा के रिंग्स, पिस्टन वगैरह और ये सारी चीज़ें ओरिजिनल ही होनी चाहिए। लोकल आप डालेंगे तो इंजन में फ़ायदा नहीं आएगा काम करके, आपका बस पैसों का खसारा जाएगा। तो ये हैं देखिए टोयोटा के जेन्युइन ओरिजिनल ऑयल रिंग, नंबर 2 रिंग, नंबर 1 रिंग, सब कुछ मेंशन है इसकी पैकिंग में, देख सकते हैं आप। तो अभी हम चेक करते हैं कैसा साइज़ वगैरह है इसका, ठीक आ रहा है। जिस रिंग पर कुछ लिखा हुआ नहीं होता उसे आप किसी भी साइड से जो है इंस्टॉल कर सकते हैं। वाह, एकदम बेहतरीन साइज़ आया। फीलर गेज है हमारा, चेक करते हैं क्या साइज़ आ रहा है। 12। ये इसके सेकेंड रिंग है, इसका गैप चेक कर लेते हैं, इसका कितना आ रहा है सेकेंड रिंग का। तो ये आ रहा है इसका 25 सेकेंड का। बस होगा टाइमिंग फाइनल, और मैं आपको दिखाता हूँ इसका टाइमिंग।
सबसे पहले हमें बैलेंसर का टाइमिंग सेट करना होता है। तो ये जो बैलेंसर है इसका ये सामने कट होता है, इसको यहाँ पर रखना होता है, ठीक है। और ये गियर होता है, ये दोनों डॉट मैच करने होते हैं आपस में। और इसकी जो चेन है वो पीछे यहाँ पर होती है, ये यहाँ पर होती है, इसके सामने रखनी होती है वो इस डॉट के, ठीक है। और नीचे डॉट का निशान होता है, ये इसके सामने रहना चाहिए, डबल हाईलाइट मार्क। ये होगा इसका बैलेंसर का टाइमिंग। अभी मेन टाइमिंग जो है इसका प्राइमरी ये है, देखो ये एग्जॉस्ट की कैम का डॉट है, यहाँ पे हाईलाइट मार्क यहाँ पर रख देंगे। ये इनटेक की कैम का आ गया, ठीक है। और ये यहाँ पर आ गया मेन क्रैंक का, ये क्रैंक का रखना है यहाँ पर मेन, ठीक है। ये इसका टाइमिंग है। पूरा कैम की पोजीशन इस तरह से आनी है, ये कैम लूप जो है वो इस तरह से रहने हैं आमने सामने। तो ये इसका टाइमिंग है, पूरा सेट हो गया। अब इसका बाकी का काम जो है वो कल करेंगे, जितना भी इसका काम रह गया है, टाइमिंग कवर वगैरह कल लगाएंगे। ये ऑयल पंप के जो गियर होते हैं इन्हें खोल के चेक ज़रूर कर लेना चाहिए एक बार, क्योंकि कभी कभी ये ख़राब हो जाते हैं। यहाँ से बहुत ज़्यादा इन पर जो है रैशेस लग जाती हैं, तो ये ऑयल पंप जो है ना ठीक काम नहीं करता है आपका। तो ये एक बार खोल के चेक कर लेना चाहिए। इसका भी फेस सही होना चाहिए, ज़्यादा ख़राब नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर भी अंदर का सारा फेस अच्छा होना चाहिए। तो एक बार ज़रूर चेक करना है इसको। नया लगा रहे हैं वो बहुत बेहतर है, लेकिन ये ठीक ठाक है अभी, तो हम इसको ऐसे ही लगा देते हैं। ये ज़रूर चेक करना आपको, क्योंकि इतना सारा काम करके इंजन में और फिर आप जो है ये एक चीज़ ख़राब होगी तो फिर सारा काम ख़राब हो जाएगा। इसलिए सारी चीज़ें बहुत अच्छे से बारीकी से चेक करके लगानी। अच्छे से ऑयलिंग कर लेंगे इसको इंस्टॉल करने से पहले। इस पर जो है वो मार्क लगा हुआ होता है, ये देखो इस तरह का मार्क होगा। तो ये साइड जो है हमने बाहर की तरफ रखना है, इस तरह जो मार्क है ये ऊपर की तरफ रखना होता है। ऑयल सील के लिप्स पर थोड़ा सा जो है लुब्रिकेंट लगाना ज़रूर चाहिए, बहुत हल्का। दूसरी साइड में नहीं, यहाँ पर लिप्स पर, दूसरी साइड में लगा दोगे तो काम ख़राब हो जाएगा। तो इंजन रेडी हो गया भाई पूरा, बस इंस्टॉल करने के लिए जा रहा है। सारा सब कुछ धो धा के इसका भी सील वगैरह लगा दिए थे। तो ये टोयोटा का ओरिजिनल ऑयल है भाई जो हम इसमें ऐड कर रहे हैं। काम तो इसका पूरा फाइनल हो गया और जो है बस स्टार्ट करना बाकी रह गया है ऑयल डालकर। तो ये देखो ओरिजिनल ऑयल है, हर चीज़ ओरिजिनल लगा रहा है बिल्कुल इसमें हमने। थर्मोस्टेट, ये वो रेडिएटर भी ख़राब था वो भी सही करा लिया। देखो यहाँ से ख़राब था ना, पहले देखा होगा आपने। अभी बिल्कुल सारी चीज़ें एकदम परफेक्ट हैं इसकी, बस ऑयल डाल के स्टार्ट करने वाला। इसका क्रैंक का जो वायर है सेंसर का वो अभी लगाया नहीं है, क्योंकि ऐसे ही क्रैंकिंग करेंगे जब तक के इंजन ऑयल ऊपर ना आ जाए, क्योंकि पूरा इंजन खाली है बिल्कुल। तो वही क्रैंकिंग करो। देखो ऑयल की लाइट चली जाए तो बता देना। लगाओ भाई लगाओ, क्रैंक का वायर लगाओ। चलो भाई करो स्टार्ट, बिस्मिल्लाह। आई वाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। खलास बाकी का सामान लगाओ अब, खलास पानी वानी डालो, चलो बंद कर दो। तो भाई हो गया इंजन स्टार्ट सक्सेसफुली अल्हम्दुलिल्लाह। अभी बाकी सामान लगाते हैं, इसका एयर फिल्टर वगैरह और ये सारी चीज़ें, और फिर अपनी गाड़ी जो है वो रेडी। ये देखो हॉस पाइप का क्या हाल हुआ है इसका। ये हॉस पाइप चेंज कर दिए हैं दोनों, ये वाला भी
नया लगा दिया, ऊपर का भी नीचे का भी नया लगा दिया। पूरा कूलिंग सिस्टम एकदम बढ़िया, थर्मोस्टेट, सारी चीज़ें हो गई भाई। चलो स्टार्ट करो। ऑयल प्रेशर सही है। हाँ हो गया भाई इंजन स्टार्ट। ये बनी इनोवा रानी अपनी, हो गई रेडी। इंजन की परफॉर्मेंस एकदम बढ़िया है, मस्त चल रहा है इंजन, ज़बरदस्त है एकदम से। तो ये है भाई फाइनल लुक आफ्टर वर्क हमारी कार का, और रेडी है कार। अब हम कस्टमर को हैंड ओवर करने के लिए जा रहे हैं। तो लाइक कीजिए दोस्तों वीडियो, अगर आपको अच्छी लगी कमेंट करके बताइए वीडियो आपको कैसी लगी। चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप मिस ना कर सकें। मैं इसी तरह की यूज़फुल और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आप लोगों के लिए बनाता रहूँगा। एंड फाइनली थैंक्स फॉर वॉचिंग।